మిత్రులందరికీ రిసోర్స్ సెంటర్ టీఆర్సీ చర్చా కార్యక్రమానికి స్వాగతం. దయచేసి వెనక ఉన్న వాళ్ళు కూడా ముందుకొచ్చి కూర్చోవాలని విజ్ఞప్తి. హైదరాబాద్ తెలంగాణం కా దిల్ చర్చా కార్యక్రమంలో పాల్గొనడానికి మన వక్తలు విచ్చేసి ఉన్నారు. వారందరికీ కూడా కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తూ ఈరోజు తెలంగాణ రాష్ట్రం ఏర్పడ్డ ప్రతిసారి తెలంగాణ రాష్ట్రం ఏర్పాటు ప్రక్రియ మొదలైన ప్రతిసారి లేదా ఇప్పటికీ రెండుసార్లు రాజకీయ ప్రకటన వచ్చిన సందర్భంలో అనుక్షణం హైదరాబాదును మేము అభివృద్ధి చేశాం, హైదరాబాద్ మాది, లేకపోతే తొండలు గుడ్లు పెట్టేటి, లేకపోతే ఎడారి అని చెప్తున్నటువంటి వాళ్లకు హైదరాబాద్ చరిత్ర తెలవని మూర్ఖులుగానే సమాజం చూస్తుంది. ఎందుకంటే ఆంధ్ర ప్రజలతో, ఆంధ్ర నాయకులతో ఎలాంటి సంబంధం లేనటువంటి పరిస్థితుల్లోనే హైదరాబాద్ నగరము దేశంలోనే 5వ అత్యున్నతమైనటువంటి రాజధానిగా పేరొందినటువంటి నగరము. ఇక్కడ ఈరోజు ఉన్నటువంటి అనేక భవనాలు, అద్భుతమైనటువంటి చారిత్రక కట్టడాలన్నీ కూడా ఈ ఆంధ్రప్రదేశ్ రాష్ట్రం ఏర్పడక పూర్వము మనం తెలంగాణలో నిర్మించుకున్నటువంటివి. ఇక్కడ పరిపాలించినటువంటి అసబ్జాయిలు, నిజాం పరిపాలకులు నిర్మించినటువంటి ఒక అద్భుతమైనటువంటి కట్టడాలను నిర్మించింది హైదరాబాద్ పట్టణం. అటువంటి హైదరాబాద్ పట్టణం ఈరోజు మనం రీసెంట్గా కనుక చూస్తే జగన్ సమైక్య రాష్ట్రం కోసం లేదా సమన్యాయం కోసం ఒక దీక్ష చేస్తే, ఆయన దీక్ష చేసింది చెంచల్గూడ బిల్డింగు తెలంగాణ నవాబులు కట్టింది. ఆయనను ఆరోగ్యం బాగు చేయడానికి తీసుకొచ్చినటువంటి ఉస్మానియా ఆసుపత్రి తెలంగాణ నవాబులు కట్టింది. మళ్ళీ మార్చినటువంటి నీమ్స్ కూడా తెలంగాణలో నిర్మాణమైంది. అంటే మీ పరిపాలనలో, మీ తెలంగాణలో మేము అభివృద్ధి చేసుకుంటున్నాం అంటున్న పరిపాలనలో మీ ఆంధ్ర ప్రజలు ఎక్కువగా నివసించేటటువంటి కుక్కట్పల్లి వనస్థలీపురంలో కూడా ఇప్పటి వరకు మీరు ఒక ప్రభుత్వ ఆసుపత్రి కానీ ప్రభుత్వ పాఠశాల కానీ నిర్మించలేదు. ఇది మన కళ్ళకు కడుతున్నటువంటి విషయము, వాస్తవం. ఈ హైదరాబాద్కు సంబంధించినటువంటి అనేకమైనటువంటి చర్చలు ఈరోజు జరుగుతున్నాయి. హమారా సిర్ఫ్ హమారా అనేటటువంటి పేరుతో చాలా చర్చలు జరుగుతున్నాయి. గతంలో కూడా తెలంగాణ రిసోర్స్ సెంటర్ హమారా హైదరాబాద్ హమారా జిమ్మేదారి అనే అంశంతో తెలంగాణ రిసోర్స్ సెంటర్ చర్చను కూడా జరిపింది. ఈరోజు ఈ తెలంగాణ ఇంకా దిల్ హైదరాబాద్, ఈ తెలంగాణ గుండెకాయ ఏంటి, దీని నిర్మాణం ఏంటి, ఎట్లా మనలో భాగంగా దీన్ని ఎట్లా నిర్మించుకోవాలనేటటువంటి కార్యక్రమాన్ని కూడా మన స్పీకర్లు ఇప్పుడు మాట్లాడతారు. అంతకు ముందుగా తెలంగాణ ప్రజా ఫ్రంట్ స్టేట్ సెక్రటరీ సనౌల్లా ఖాన్ గారిని వేదికపైకి రావాల్సిందిగా విజ్ఞప్తి చేస్తున్నాం. వెల్కమ్ సార్. స్టేట్ ప్రెసిడెంట్ ఆల్ ఇండియా ముస్లిం సంఘం ఖాలిద్ రసూల్ ఖాన్ గారిని దీన్ని ప్రిసైడ్ చేయవలసిందిగా కోరుతూ వారికి మైక్ అందిస్తున్నాం. అస్సలాం అలైకుం జెంటిల్మెన్ ఆన్ ద డయాస్ అండ్ మై ఫ్రెండ్స్. ఐ థింక్ బెటర్ ఐ స్పీక్ ఇంగ్లీష్ టుడే సో దట్ ఎవ్రీబడీ కెన్ అండర్స్టాండ్. వి హావ్ గ్యాదర్డ్ టుడే ఫర్ అ వెరీ ఇంపార్టెంట్ assignment. We have got a very important job at hand. So this is not like any other meeting. This is a very, very important meeting. I'll explain to you in detail later on what I'm planning to do. But anyway, to set the tone of the meeting for today, why we are gathered is the our slogan today is Hyderabad Telangana ka dil. Nobody can deny this. Hyderabad is Telangana and Telangana is Hyderabad. They are indivisible. They have been indivisible for centuries.
And Hyderabad has lent Telangana a great deal of its culture, a great deal of its history, a great deal of the historic monuments that are there. And Telangana has lent Hyderabad, on its part, its culture. So the Hyderabadi culture which we have today is not imported culture, or it is not a Muslim culture. What we have today is Telangana culture. This is 100% Telangana culture. And I am glad to inform you that this is one of the best cultures that you can find in India. Even places like Lucknow, which are famous for culture, cannot even come close to us in many things. People from Bombay or from Bangalore or from Chennai, when they meet us, they feel inferior, because they feel that we are cultured people. We are, we are people from a very rich background. That is Hyderabad culture. So, I will now invite my friends first to speak and give them their ideas on Hyderabad and Muslims. I would like my friends also to stick to the topic today, Hyderabad, Telangana ka dil, and also to emphasize on the Muslim community of Hyderabad. The Muslim community comprises 50% almost of Hyderabad city. It comprises 18% of Telangana. So the Muslim community and Telangana are very, very important to each other. They are very, very important. Telangana cannot live without the Muslims, and Muslims cannot live without our other brothers of Telangana. So what Telangana is going to give to the Muslims in future, that should be our this thing. And what the Muslims are going to give Telangana on their part. It has to be a partnership. It has to be a give and take partnership. So I think if we concentrate on these issues, it will be better in our part. Of course, you can say whatever you want. And I will first invite Mr. Mujahid, Muniruddin Mujahid, to speak to you. Thank you. Honorable Sadr Jalsa, Diaspora Tashif Farma, Sathiyo, आज के इस उन्वान के बारे में यकीनन आप जानते हैं कि क्यों ये जहन में आया कि इस तरह का उन्वान मुंतखिब किया जाए कि हैदराबाद तेलंगाने का दिल। आज जो यहाँ से दिल्ली तक और आंध्रा और रायल सीमा में जो गड़बड़ है, एक हंगामा बरपा है सारा का सारा। किस बात के लिए? सिर्फ हैदराबाद के लिए। वो हैदराबाद जो हमारा है, वो हैदराबाद उन सब का है जो यहाँ आके बस गए हैं, दुनिया भर से, हिंदुस्तान के हर खित्ते से, बहुत से आईएएस आईपीएस दूसरे इलाकों से आके हैदराबाद में सर्विस पूरी की और बस गए। नरेंद्र लूथर साहब वगैरह वगैरह, ऐसी बहुत सी मिसालें हैं। लिंगडो साहब हैं और बहुत से लोग हैं। हैदराबाद की आबोहवा इतनी रास आई और यहाँ का कल्चर, यहाँ का भाईचारा, यहाँ की आपस के प्यार और मोहब्बत और उखवत इतनी भाई कि वो यहीं के होके रह गए। उसी रिवायत को सामने रखते हुए रायल सीमा और आंध्रा के हमारे जो भाई आके हैदराबाद में बस गए हैं, यहाँ कारोबार कर रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं, बिल्डर के तौर पे जो है कॉलोनीज बसा रहे हैं, उनसे भी हमको कोई शिकायत नहीं है। हम चाहते हैं कि वो भी यहीं के होके रहें, यहाँ के कल्चर को अपना लें वो। उसके लिए उनको अपना थोड़ा शरारती मिजाज को छोड़ना पड़ेगा। बस हमारी गुजारिश यही है कि हम जैसे बन के रहिए, समझे? अपने रंग को जो है आप छोड़ दीजिए। जिस तरह सांप कचली जो है निकाल देता है, अपनी स्किन बदलता रहता है, तो उस तरह से वो जो खास आपका रंग है उसको छोड़ दीजिए। जो एक्सप्लॉयटेटिव जो आपका माइंड है,
थोड़ा सा उसको छोड़ दीजिएगा और लोगों की तरह यहाँ रस बस जाइए, फिर देखिए कि हैदराबाद की खसूसियात आप पे भी खुलती हैं। निज़ाम की हुकूमत के आखिर दौर में जब बहादुर यार जंग अल जिंदा थे, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फाउंडर हैं मीर बहादुर अली खान साहब नाम था उनका, बहादुर यारजंग खिताब था और बहुत बड़े ओरेटर और ख़तीब थे वो हैदराबाद के उनके जैसा ओरेटर हैदराबाद ने पैदा नहीं किया। हत्ता के सरोजनी नायडू जो बुलबुल हिंद या इंडियन नाइटिंगेल जिनको जो है टाइटल दिया गया था नेहरू रविंद्रनाथ टैगोर की जानिब से, तो रविंद्रनाथ टैगोर हैदराबाद आए थे और सरोजनी नायडू के घर में क़ियाम था। सरोजनी नायडू का मकान आप जानते हैं कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी का जो ऑफिस है हैबिट्स पे गोल्डन थ्रेशोल्ड, ये उनका अपना मकान था, उन्होंने डोनेट किया था बाद में। निज़ाम के ज़माने की एक बहुत चहेती शख्सियत थी, दो बादशाहों का ज़माना उन्होंने देखा था, नवाब मीर महबूब अली ख़ान और लास्ट निज़ाम मीर उस्मान अली ख़ान साहब का भी। जब रविंद्रनाथ टैगोर हैदराबाद में आए और कुछ दिन गुजारे तो सरोजनी नायडू ने उनसे पूछा कि गुरुजी आपने हैदराबाद देख लिया है, तो उन्होंने कहा कि हाँ मैंने हैदराबाद देखा। सरोजनी नायडू ने पूछा कि आप बहादुर यारजंग से मिले हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं मुलाकात नहीं हो सकी। तो मिसेस नायडू ने कहा तो फिर आपने हैदराबाद नहीं देखा, आपने हैदराबाद नहीं देखा। बहादुर यारजंग की यह खसूसियत थी और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के इतने बड़े इतने ज़बरदस्त अलमदार अलमबरदार थे वो कि उन्होंने अपने दौर में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ आज जो इमेज बन चुकी है मैं अफसोस के साथ कहता हूँ और एहतियात के साथ भी कह रहा हूँ, हाल ही अरसे में जो हेट स्पीच आपने देखी और सुनी यूट्यूब पे और काफ़ी अखबारों में चर्चा रहा, उससे एक जमात की एक इमेज बनी है, लेकिन बहादुर यारजंग के ज़माने में इसके बरस इमेज थी। सरोजनी नायडू को बहादुर यारजंग अपनी माँ की तरह जो है इज्जत करते थे और पेश आते थे उनके साथ। तो रविंद्रनाथ टैगोर के सरोजनी नायडू ने कहा कि आपने हैदराबाद नहीं देखा अगर बहादुर यारजंग से मुलाकात नहीं हुई तो। गालिबन 1942 का हैदराबाद का एक वाकया है मशहूर कि धूलपेट के रहने वालों के हाथों बहादुर यारजंग के कुछ दो नौजवानों का कत्ल हुआ अजीजों का। निज़ाम की हुकूमत थी, अभी जो है आज़ादी का गुलगुला बुलंद नहीं हुआ था, यहाँ पीस था, इत्तेहादुल मुस्लिमीन बहुत मजबूत जमात हो रही थी, काफ़ी मूवमेंट्स उन्होंने चलाए थे, तो लोग ये पठान कबीले से ताल्लुक़ रखते थे बहादुर यारजंग, और इत्तेहादुल मुस्लिमीन के वर्कर्स की तादाद भी जो है लाखों के करीब तक पहुँच चुकी थी, और दो इनके अजीज नौजवानों का कत्ल हुआ था, कुछ शरीर लोग जो है धूलपेट के उन्होंने कत्ल किया था किसी वजह से, तो सारे मुसलमान मुश्तइल हो गए थे, बड़ा इश्तियाल पैदा हो गया था उनमें, एक वक़ार का भी मसला बना लिया था, और कुछ लोग हर दौर में हर कम्युनिटी में होते हैं शरारत को बढ़ावा देने वाले, सब लोग जो है निकल के जमा हो गए कि हम इस खून का बदला लेंगे। ऐसे में बहादुर यारजंग की ड्यूटी पे हजारों लोगों का मजमा हो गया। रूलर मुसलमान आखिरी निज़ाम मीर उस्मान अली खां का दौर और इत्तेहादुल मुस्लिमीन और इसके जो है बाद में इसके वर्कर रजाकार कहलाए, बड़ी तादाद में जमा हो गए, सबके सर पे जो है खून सवार हो चुका था और चाहते थे कि इस खून का बदला लिया जाए। हर साहिब इंसाफ यही बोलेगा कि भाई हाँ खता हुई है तो जो है खाती को सजा तो मिलनी चाहिए। लोग काबू में नहीं आ रहे थे उस वक्त के, बहुत से जिम्मेदार लोगों ने कोशिश की मजमे को ठंडा करने की, मजमा काबू में नहीं आ रहा था। ऐसे में बहादुर यारजंग बाहर तशरीफ लाए देवड़ी से और लाकर के मजमे को खिताब किया उन्होंने, ऐसी दलीलों के साथ खिताब किया उन्होंने, कुरान के हवाले दिए उन्होंने कि कातिल कौन है,
क्या बता सकते हैं उससे, क्या आपकी तलवार सिर्फ उसी कातिल तक पहुंचेगी, दूसरे मासूमों जो को जो है आप जरा नहीं पहुंचाएंगे, धक्का नहीं लगेगा दूसरों को, है कोई गारंटी आप में से देने वाला? बड़ी जबरदस्त तकरीर की उन्होंने, उन्होंने कहा कि कुरान कहता है कि एक मासूम का कत्ल सारी इंसानियत का कत्ल है और एक बेगुनाह को बचाना सारी इंसानियत को बचाने के बराबर। बड़ी जोशीली तकरीर उन्होंने की समझाते हुए, उनके गुस्सों को ठंडा किया नतीजतन, और ये ऐलान किया कि जब तक आप लोग अपने घरों में नहीं पहुंचेंगे मैं अपने घर में दाखिल नहीं होगा। और हुआ यही, इतना असर था बहादुरी अर्जुन का कि लोग जो है या तो इंतकाम की आग में जलते हुए इंतकाम के लिए जो है जमा हुए थे, वो लोग जो है बहादुरी अर्जुन की पूरा असर तकरीर से अपने गुस्से को ठंडा करने में मजबूर हो गए, घरों को चले गए और एक बड़ा फसाद जो है उन्होंने रोक दिया अपने तदब्बुर से, अपनी फिरासत से और अपनी हिंदू मुस्लिम दोस्ती की वजह से। उसके बाद एक मौके पर सरोजिनी नायडू ने कहा, अच्छे पुरसुकून मजमों को, अच्छे और पुरसुकून मजमों को मुश्तइल करते हुए मैंने बहुत से मुकर्रिरों को सुना और देखा है, लेकिन बड़े मुश्तइल जो है मजमे को पुरसुकून करना ये सिर्फ बहादुर खां ही का हिस्सा था। यह था दरअसल हैदराबाद का कल्चर, दक्कन का कल्चर, तेलंगाना का कल्चर, जो यहाँ के हर आदमी के खमीर में रच बस गया था। दोस्तों, हैदराबाद और इसके दिल की जब बात है और इस दिल की धड़कन की बात है तो ये कहानी किसी से मख्फी नहीं है कि हमारा शहर हैदराबाद बना कैसे, वजूद में कैसा आया। मशहूर जो लव स्टोरी है, दो दिलों की कहानी है, यही वजह बनी हैदराबाद को बसाने की। भागमती और वगैरह का किस्सा आप जो है खुतुब शाह और भागमती के जो है इश्क की दास्तान आप सुने हैं कि शहजादा उस मूसा नदी जो है इंतहाई शिद्दत के साथ बह रही थी, तूफान ने जो है शहजादा अपनी माशूका से मिलने के लिए घोड़े को नदी में डाल देता है। उनके वालिद को पता चला तब उन्होंने जो हुक्म दिया कि ठीक है हमारे लिए मुमकिन जो है यह है कि हम वहाँ पे पुल बना दें, चुनाचे या पुराना पुल जो आप देखते हैं वो इसलिए बना था कि उस शहजादे का जो है आशिक मिजाजी की वजह से जो रिस्क वो लिया करता था चार मीनार तक आने का, और रेवेन्यू रिकॉर्ड में उसका नाम चार मीनार के इलाके का हमारे चंचलम विलेज है, तालाब चंचलम गाँव भी जो है, हाँ वो जो बस्ती थी चंचलम कहलाती थी। तो ये वजह जो है बनी प्यार और मोहब्बत के साथ हैदराबाद की जो है क़ियाम की, बुनियाद की और चार मीनार के आगाज़ की। तो ये हमारे पेश नज़र बहरहाल रहनी है ये बात कि ये मोहब्बतों का शहर है और दक्कन के दिल की धड़कन हैदराबाद है और इसका खासा प्यार और मोहब्बत और अमन है। यहाँ के हुक्मरानों ने इस बात को हमेशा पेश नज़र रखा। आज अक्सर हमारे तेलुगु देशम के जो है सुप्रीमो चंद्रबाबू नायडू भी इस्तेमाल करते हैं कि मेरी दो आँखें हैं फलाँ हैं बोल के। ये नवाब मीर महबूब अली खान ने कहा था कि हिंदू और मुसलमान मेरी दो आँखें हैं, मेरी दो आँखें हैं, और इतना पास था उनको अपनी हिंदू रियाया का कि वो कभी उसको फरामोश नहीं कर पाए। अपने दरबार में बहुत अच्छे काबिल जो है हिंदू लोगों को, हिंदुओं को, कायस्थों को उन्होंने वजीर बनाया और बड़े ऊंचे अहदे उन्होंने दिए। इस कदर मीर उस्मान अली खान साहब को अपने वालिद से विरसे में मिली थी ये बात कि जब उस्मानिया यूनिवर्सिटी के क़ियाम का ख्याल आया तो इस तरह के आर्किटेक्चर को उन्होंने पसंद किया जो आज आर्ट्स कॉलेज की शक्ल में आपके सामने है। दुनिया की बहुत की कम इमारतों में आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि मुतजाद कल्चर एक जगह जमा हो। आर्ट्स कॉलेज का जो स्टाइल ऑफ आर्किटेक्ट है आप देखेंगे
कि उसमें इस्लामी आर्ट स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर भी नुमाया है, कमाने ही उसमें खुतुब शाही तर्ज की, हिंदू स्टाइल ऑफ आर्किटेक्ट भी है कि उसके जो पिल्लर हैं फर्स्ट फ्लोर के वो उमन मंदिरों के जो स्तंभ के जो है टाइप के हैं, और ऊपर जो है ईसाई अंदाज है जो है, समझे? तो ये बताने की जरूरत नहीं है, यह खुद मुंह बोलती तस्वीर है कि हर अमल से उनके जो है कौमी यकजहती झलकती थी। हिंदू मुस्लिम जितनी भी यहाँ कम्युनिटी रहती थी, सिख और पारसी, सबका उन्होंने बे इंतहा पासो लिहाज किया, बल्कि इतना ज्यादा पासो लिहाज किया कि अपनी कम्युनिटी को कभी उन्हें ज्यादा नवाजने के बारे में नहीं सोचा, अपनी कम्युनिटी को ज्यादा नवाजने के बारे में उन्होंने नहीं सोचा। कुछ एक दो छोटे से फिगर्स से मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूँ कि मजहबी रवादारी, ये सैयद हसन साहब एक हिस्टोरियन, उनकी किताब जो है से ये माखूज है, ये मजहबी रवादारी मिसाली थी, किसी के मजहब में मदाखलत नहीं की जाती थी, हुकूमत की जानिब से हिंदुओं पारसियों और सिखों की मजहबी इबादत गाहों को बड़ी जागीरें मशरूतुल खिदमत और फराग दिलाना माली इमदाद दी जाती थी। मशरूतुल खिदमत, रहमान भाई ट्रांसलेशन इंग्लिश, अरे जो लोग खिदमत करेंगे उस इदारे की वो उससे फ़ायदा उठा सकेंगे। मशरूतुल कंडीशनल होती थी कि कंडीशनल जो है, और फराग दिलाना माली इमदाद दी जाती थी। 5,000 मुस्लिम इदारों के मुकाबले में 11,355 हिंदू और दीगर इदारों को नकद माश मुकर्रर थे। मुस्लिम इंस्टीट्यूशंस 5,000 थे जिनको एड मिलती थी, ग्रांट मिलती थी, वेयरएज नॉन मुस्लिम हिंदू और दीगर सिख और पारसी और जो भी थे उनकी तादाद 11,355 थी। मंदिरों के लिए जो जागीरें अता की गई थी उनकी आमदनी सालाना 5,00,000 रुपये थी। मंदिरों को जो जागीरें मिली थी उनकी आमदनी 5,00,000 रुपये थी। शहर हैदराबाद के सीताराम बाग मंदिर, हमारे मल्लेपल्ली और इधर है सीताराम बाग मंदिर की आमदनी 50,000 रुपये सालाना थी। इसके अलावा 125 मुस्लिम इदारे, मसाजिद, मकबरे और आशुर खानों का इंतजाम बिल्कुल हिंदुओं के हाथ में था। ये बड़ी खास बात है सर, 125 इंस्टीट्यूशंस जिनमें आशुर खाने अलम बिठाते मुहर्रम में जो है, और मकबरे वगैरह मसाजिद, इसका इंतजाम हिंदू किया करते थे, जिसके लिए उन्हें माश और इमदाद मुकर्रर थी। मंदिर के पुजारियों के अलावा 54 यानी 54 शास्त्रियों और 56 भजन गाने वालों को सरकारी तनख्वाहें मुकर्रर थी। हैदराबाद के बाहर भी मंदिरों को इमदाद दी जाती थी। मद्रास के भद्राचलम और चंगलपेट मंदिर को सालाना करीब 20,000 रुपये की इमदाद दी जाती थी। बरार के बालाजी मंदिर, शोलापुर के महेंद्रपुर मंदिर इमदाद से मुस्तफीद होते थे। मुस्लिम इदारों के 9,460 रुपीस की सालाना इमदाद मिलती थी मुस्लिम इंस्टीट्यूशंस को, और इसके मुकाबिल दूसरे मजहब के हिंदू और दूसरे मजहब के इंस्टीट्यूशंस को 98,000 रुपीस जो है इमदाद मिला करती थी। ये नवाब मीर उस्मान अली खां के दौर में आर्काइव्स के रिकॉर्ड से लिया गया है। ये हिंदू मनादिर के लिए 2,00,000 एकड़ से ज्यादा अराजी जागीर और माश की सूरत में दी गई थी। माशी लिहाज से हर दो तबके मुतमईन थे। माशी खुशहाली थी, हिंदू तबका माशी एतबार से काफी मराहत याफ्ता था, जिसके लिए यह तबका आज भी बड़ा एहसान मंदी के जज्बात रखता है। हमारे कैप्टन पांडुरंगा रेड्डी साहब वगैरह, इन लोगों की जो बातें हम सुनने को मिलते हैं, तो ये उसका सबूत है, बयान सबूत है उस बात का ये, और उस दौर को याद करता है और आज के दौर पर अफसोस करता है और कहता है कि आज़ादी के बाद भी उन्हें अब वो मराहत हासिल नहीं है जो निज़ाम के दौर में थी। तो दोस्तों, इस तरह का जो है ये दौर था,
ये दिल की धड़कन थी, ये जो फैसले होते थे, ये एक दूसरे का जो ख्याल रखा जाता था, एक दूसरे के एहसासात का जो है इंतहाई ख्याल रखा जाता था, ये दरअसल जो है बल्कि ये पल्स थी उस दौर की, समझिए कि आप, ये हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का दर्द जो हमको अमली तौर पर इन बादशाहों से मिला। बहादुर यार जंग, अब आपने सुना कि कैसे जो है एक बड़े हैदराबाद के कत्ल को बहादुर यार जंग ने टाल दिया, जो है मुश्तहिल जो है मजमे को इन्होंने कंट्रोल कर लिया। अभी मेरे और आपके दौर की हालिया तारीख में हम जो है देखते हैं कि इंदिरा गांधी के जो है कत्ल के बाद में हमारे सिख भाइयों के साथ क्या हुआ जो है, और आज भी हमारे उन सिख भाइयों को शिकायत है कि मरकजी हुकूमत में मौजूद जिम्मेदार लोग जो है जो अपनी बरात का ऐलान करते हैं वो दरअसल जो है वो भी किसी ना किसी दर्जा मुलविस रहे हैं। दोनों में बहुत करीबी तकाबुल है। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ कि निजाम के दौर में, निजाम की हुकूमत में जिसको के जो है ये अजीब नामों से याद करते हैं निजाम के दौर को, रजाकारों का पीरियड कहा जाता है जो है, उस दौर में दो नौजवान जो बहादुर यारजंग के अजीज थे उनके कत्ल का इंतकाम लेने के लिए पूरी कम्युनिटी खड़ी हो गई थी, लेकिन उन्होंने रोक दिया। और यहाँ यह आलम था कि वजीर आजम का कत्ल जाहिर है एक आदमी से हुआ है, जो उस एक आदमी को सजा मिलनी चाहिए, पूरी कौम का बेदर कत्ले आम किया गया है। ये तो ये फर्क है हमारी डेमोक्रेसी में आज की और उस दौर की जो है निजाम के जमाने की जो हम आहंगी थी हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की। हम खुद जायजा ले सकते हैं और हम खुद जो है एक मुंसिफ एक मजिस्ट्रेट बन के तय कर सकते हैं कि क्या सही था और क्या गलत हो रहा है। 1908 में हैदराबाद ने देखा एक बड़ी तुगयानी आई थी, उससे पहले या उसके बाद कभी ऐसे फ्लड नहीं आए। मूसा नदी में जो है बहुत बड़े फ्लड्स आए थे, शहर की बड़ी आबादी जो है बह गई थी, लोग हजारों की तादाद में जो है लापता हो गए थे। अक्सर जगह फ्लड लेवल जो है मार्क है पुराने शहर में अक्सर मुकामात पे, FL बोल के जो है इस तरह से 1908 की जो है। तो उस मौके पे नवाब मीर महबूब अली खान ने अपने सारे जो है उमरा को उजरा को हुक्म दिया था कि अपने घरों के देवड़ियों के दरवाजे गरीबों के लिए और लंगर जो है शुरू कर दे। सारे महलात के दरवाजे खोल दिए गए थे और ये फ्लड्स के विक्टिम जो है वहां जाके पना लिए थे जो है। और आज भी जो है हम देखते हैं अभी हालिया अरसे में उत्तराखंड वगैरह में फ्लड से गुजरे, लेकिन किसी राजभवन के दरवाजे जो है इन मुतासिरीन के लिए नहीं खुले, बल्कि राजभवन तो क्या कोई मिनिस्टर या कोई भी जो इस तरह का पेशकश नहीं किया कभी भी। तो दोस्तों ये हैदराबाद का जो दिल जो है इस तरह रहा है, वो दिल आज भी है, वो दिल मेरे में भी धड़क रहा है, वो दिल आप में भी धड़क रहा है। जरूरत इस बात की है कि दिल की उस धड़कन को काबू में रखा जाए और कोशिश इस बात की जाए कि हमारी ये जो रिवायतें हैं, ये जो अमानतें हमारे पुरखों की, इसको हम अपने बच्चों में जब तक मुंतकिल ना करें चैन की सांस नहीं लेंगे हम लोग।